हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू टोटल टॉयज 2। तो फिर से स्वागत करते हैं हम आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज का जो टॉयज होने वाला है वो बहुत ही यूनिक और बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज का टॉयज एक कचरा साफ करने वाला और झाड़ू मारने वाला रोबोट होने वाला है। आपको देखकर चंबा होगा दोस्तों, पर ऐसा ही होने वाला है आज की वीडियो में। दोस्तों आज हम इस रोबोट की करेंगे अनबॉक्सिंग, जो कि हमारे झाड़ू मारता है दोस्तों और कचरा भी साफ करता है दोस्तों। तो इसके लिए एक लाइक बनता है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हम जल्दी इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। लेट्स ओपन कर लेते हैं दोस्तों। और हमारा रोबोट कुछ इस तरह से होने वाला है। इसके हाथ में एक झाड़ू है दोस्तों और नीचे इसका कचरा साफ करने वाला है, देख सकते हो कितना मस्त लग रहा है दोस्तों। तो इसका रिमोट हम देख लेते हैं। इसका रिमोट कुछ इस तरह से होने वाला है। तो इसको हम रख देते हैं यहाँ पर, इसके अंदर डाल लेते हैं सेल और बैटरी। फिर हम इसकी करेंगे टेस्टिंग की झाड़ू सही मार पाता है या नहीं मार पाता। लेट्स स्टार्ट।